ये आज का आखिरी सवाल है, तो इसमें टाइम लिमिट नहीं है, आप अपना समय ले सकती हैं। मैं रिपीट करता हूँ, श्री हनुमान चालीसा में तुलसीदास जी ने ब्रह्मांड का एक रहस्य बताया है। वो क्या है, आपको बताना है। युग सहस्त्र योजन पर भानु, लीलियो ताही मधुर फल जानु। युग सहस्त्र योजन पर भानु, लीलियो ताही मधुर फल जानु। एक युग का मतलब 12,000 साल, एक सहस्त्र मतलब 1,000 साल, एक योजन का मतलब 8 मील। तीनों को मल्टीप्लाई करते हैं। 12,000 multiplied by 1,000 multiplied by 8 is equal to 9 crore 60 lakh miles. 1 mile is equal to 1.6 kilometer. So when we multiply them, we get 15 crore 36 लाख किलोमीटर्स। और भानु मतलब सूर्य। पृथ्वी और सूर्य की दूरी जो वर्ल्ड साइंटिस्ट ने 18वीं सदी में कैलकुलेट की थी, उसे हमारे तुलसीदास जी 16वीं सदी में ही हनुमान चालीसा में लिख गए थे। करोड़ आपके